एक दिन एक शरारती मंकी शहर के बीच घूम रहा था। तभी उसकी नजर रोड साइड खड़ी चमकती हुई थार गाड़ी पर पड़ी। वो गाड़ी में बैठा, स्टार्ट की और फुल स्टाइल में ले गया। आगे उसे एक लड़की पूजा मिली। उसने आंखें फाड़ कर देखा और बोली, अरे तुम्हें गाड़ी किसने सिखाई? मंकी हंसी के साथ बोला, सीखो ऐप से सीखा। पूजा गुस्से में घर भागी, फोन निकाला, ऐप डाउनलोड करने लगी और तब पता चला कि उसका बैलेंस 0 था। पूजा बोली, मंकी पहले सीख गया और मैं रिचार्ज का वेट कर रही हूँ।